व्यापारी बिजनेसमैन किसे कहते हैं? 10 रुपए का तरबूज लाया और 20 रुपए में बेच दिया, ये बिजनेसमैन है। 10 का तरबूज लाया, 20 रुपए में बेच दिया, ये बिजनेसमैन है। समझ में आया? दूसरा, 10 रुपए का तरबूज लाया, एक शानदार आउटलेट बनाया, एक अच्छा शोरूम, एक स्टोर बनाया, जूस की दुकान बनाई, एक तरबूज से 8 गिलास जूस बनाए और 80-80 रुपए में 8 गिलास जूस बेच दिए। 10 का तरबूज, 80-80 के 8 गिलास। यह है एंटरप्रेन्योर।